देखिए दोस्तों, हम लोग आए हैं ड्यूटी में और आज दिखाएंगे हम लोग पोकलन से मोबाइल क्रेशर में कैसे माल डालते हैं। देखिए ये हम लोग का मोबाइल क्रेशर हो गया, देख सकते हैं। देखिए हम लोग हॉपर में माल डाल रहे हैं मशीन से। क्रेशरिंग कैसे होता है, देखिए ये हम लोग का मोबाइल क्रेशर हो गया। और देखिए कबेल्को मशीन है, कबेल्को से हम माल डाल रहे हैं। देखिए ये जो है इसको बचा के देखते हैं, मैं ये ऊपर साइड जो है इसको दम बनाती है और डंपिंग करेगा तो वो बचा लीजिएगा। और वही माल हम लोग उठा के डालते हैं ऊपर में। देखिए मोबाइल के फोन में क्या होता है कि पोकलन से माल डाला जाता है। देखिए कैसे हम लोग भरते हैं पॉकेट। माल दिखा रहे हैं मोबाइल के सामने। देखिए हम लोग का फोल्डर जो कैसे क्रेशरिंग होता है वो भी देख सकते हैं, और कैसे हम लोग पोकलन से माल डालते हैं वो भी देख सकते हैं। देखिए हम लोग का पोकलन में क्या क्या खूबी है वो भी दिखा रहे हैं। देखिए बगल में दूसरा क्रेशर भी है, वो भी देख सकते हैं, वो अभी बंद है फिलहाल। देख सकते हैं कैसे हम लोग का माल कैसे मोबाइल कैसे डिजाइन में निकलता है।